हाँ भाई साहब, कहाँ है टीवी? कहाँ है टीवी? देख के तो लग रहा है खोलना पड़ेगा टीवी। तब तक तुम एक काम करो, मुझे एक गिलास पानी ला दो। अबे साले। मेरी मम्मी कहती है अजान लोगों को घर में अकेला नहीं छोड़ना। अरे भाई, सब लोग एक जैसे नहीं होते। ठीक है, इतनी जिद कर रहे हो तो ला लेता हूँ। मेरे आगे घर की टीवी कभी भला नहीं होगा उसका, साले का सत्यानाश हो जाए उसका। नहीं, मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना।